अस्सलाम वालेकुम जनाब। तो सनद भाई यूट्यूब चैनल हंजरा DTP गोट फार्म जनाब हमें दसराबाद संजरा जनाब कुछ लोग कमेंट की थी पैरानन जो दूध वाली बकरियां चेक करवाओ। तो आज तो आपको दूध वाली बकरियां चेक करवाने हैं। चेक करें दूध वाली बकरियां। सबसे पहले ये बकरी चेक करें माशाल्लाह, और इसका दूध चेक करें। चेक करें जनाब, कलर भी ब्लैक है, फुल ब्लैक। और ये बकरी चेक करें, और दूसरे कलर में ये चेक करें। चेक करें जनाब, सब बकरियां चेक करें। अब दूध आप इनका अपनी आंखों से देखें। चेक करें, और ये रेड कलर में ये बकरी चेक करें। और भी बहुत सारी बकरियां हैं उधर दूध वाली, तो आप लोगों को दिखाता हूँ। अगर कोई पसंद हो और कोई भाई ख़रीदना चाहे दूध वाली बकरी, DDP की बेहतरीन बकरियां आप लोगों को मिलेंगी हंजरा फार्म से। चेक करें ये बकरी, चेक करें माशाल्लाह। और ये ब्रीडर चेक करें। बकरियों को क्रॉस करने के लिए छोड़ा गया है फार्म में। चेक करें जनाब, ब्रीडर फुल ब्लैक। चेक करें माशाल्लाह बकरियां, सारा फार्म चेक करें। चेक करें जनाब ये बकरी, ये बकरी चेक करें सफ़ेद कलर में। अगर कोई सफ़ेद कलर का शौक़ रखता हो चेक करें, ये फुल सफ़ेद है। ये बकरियां चेक करें स्पेशल दूध वाली। चेक करें माशाल्लाह, इनके थन चेक करें और कलर चेक करें। ये देखें ना, चेक करें जरा। और ये बकरी चेक करें, माशाल्लाह। चेक करें इनके थन चेक करें, दूध चेक करें। चेक करें माशाल्लाह। ये चेक करें जनाब, चेक करें जनाब। हमारा व्हाट्सअप नंबर है 0333 75 82 419। जो भाई ख़रीदना चाहे हम पर व्हाट्सअप पर बात कर सकता है, और उनको बकरियों को मज़ीद वीडियो भेजेंगे जो पसंद होगी। चेक करें, ये चेक करें।
ये चेक करें, चेक करें पट्ठे भी मौजूद हैं। कोई भाई अगर पट्ठे खरीदना चाहे ब्रीडर छोटे तो हमारे व्हाट्सएप पर आ जाए। हमारा फार्म जिला लिया के नज़दीक शहर पहाड़पुर वहाँ मौजूद है। जिला लिया के नज़दीक पहाड़पुर शहर। अगर कोई भाई फार्म पर आना चाहे तो वो आ सकता है। और ये बकरी चेक करें नीले कलर में, चेक करें माशाल्लाह। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो शुक्रिया, फिर अगली वीडियो में मिलते हैं इंशाल्लाह। उसके लिए मुझे दें इजाज़त।